इस जानवर का नाम है स्लॉथ और ये दुनिया का सबसे आलसी जानवर। इनके चलने की स्पीड सिर्फ 4 मीटर प्रति मिनट होती है। स्लॉथ्स का हर एक काम इतना स्लो होने का बेसिक रीजन है उनकी मेटाबॉलिक रेट, जो कि वास्तव में बहुत धीरे है। एक स्लॉथ को अपना खाना डाइजेस्ट करने में ही 3 दिन का समय लगता है और शायद यही वो मुख्य वजह है जिसकी वजह से इनकी एनर्जी इतना लो रहती है। स्लॉथ के चेहरे की बनावट ऐसी है कि वो हमेशा स्माइल करते ही नजर आते हैं। हैरानी की बात तो यह है कि ये स्पीशीज भी अब लुप्त होने की कगार पे है। पूरी दुनिया में इनकी संख्या सिर्फ 1500 ही बची है। ऐसी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल अभी सब्सक्राइब करें।